बाइक बोर्ड स्कीम में अम्बाला से जड़ली में जड़ें जमाई तो दूसरे राज्य में फौजी परिवार फंसे। हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी बाइक बोर्ड साथियों का एक बार फिर से हमारे ST न्यूज़ चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, 3 जनवरी 2020 की ये लेटेस्ट न्यूज़। आइए पढ़ते हैं कि पूरी खबर क्या है। नोएडा बेस्ट जालसाज कंपनी वर्गित इनोवेटिंग प्रोमोटर लिमिटेड की बाइक बोर्ड स्कीम में अम्बाला के जड़ली में गहरी जड़ें जमा ली थी। जड़ली इलाके में रिटायर फौजियों ने इस योजना में हाथों हाथ लिया। ड्यूटी में तैनात फौजी भी इस स्कीम में कम नहीं थे। ठगी के इस कांड की गहरी गठरी खुल रही है तो अब पता चल रहा है कि इस स्कीम से जुड़े फौजियों ने दूसरे प्रदेशों, विशेषकर उत्तर प्रदेश में सबसे अपने रिश्तेदारों व फौजी परिवारों को भी साथ लिया था। हालांकि इसमें से ज़्यादातर लोग अपना पैसा डूबा मान चुके हैं। लोग इसी चक्कर में सामने भी नहीं आ रहे। लोग स्कीम में फंसे पैसे। इनका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि जड़ली क्षेत्र में बड़े फौजियों के ही करीब 150 परिवार प्रभावित हैं। इसमें से अकेले रविशंकर राय ने अपने परिवार के करीब 10 लोग, कुल 45 लोग जुड़े हैं। मथुरा की रहने वाली रेखा रानी जड़ली ने ही इस स्कीम में जुड़ी थी, जिसमें 10 बाइक बोर्ड में 6,21,000 रुपये निवेश किए और 4,51,000 रुपये डूब गए। इलाहाबाद के प्रभुनाथ शुक्ला ने 8 बाइक बोर्ड में करीब 4,96,000 रुपये लगाए। इसमें कुछ पैसा वापस हुआ, लेकिन करीब 3,61,000 रुपये डूब गए। उत्तर प्रदेश गाजीपुर निवासी राधेश्याम शुक्ला ने 7 बाइकों में करीब 4,35,000 रुपये निवेश किए और इसमें करीब 2,65,000 रुपये डूब गए। बनारस के रहने वाले अशोक कुमार पांडे ने 6 बाइक बोर्ड में करीब 3,72,000 रुपये लगाए और लगभग 2,03,000 रुपये डूब गए। इसी प्रकार अम्बाला में जटली में रहने वाली फौजी पति ने बिहार में रह रही अपनी पत्नी उर्मिला तिवारी के नाम पर 5 बाइक बोर्ड में करीब 3,10,000 रुपये निवेश किया और 2,52,000 रुपये डूब गए। इसी प्रकार फौजी माता प्रसाद के 4 बाइक बोर्ड में 2,48,000 रुपये निवेश किए और सारा पैसा डूब गया। इलाहाबाद के प्रमोद कुमार त्रिपाठी ने 10 बाइक बोर्ड में करीब 6,21,000 रुपये लगाए। इसमें से 4,17,000 रुपये डूब गए। ठगे गए लोगों में फौजी परिवार के अलावा आम नागरिक भी हैं, जो अब लामबंद हो गए हैं। खुलासा स्कीम से जुड़ी फौजियों और रिश्तेदारों व फौजियों के परिवारों से जोड़ा है। नोएडा व सिकंदराबाद बेस्ट वर्गिस इन्वेस्टिंग प्रमोटर लिमिटेड के CMD संजय भाटी ने लोगों को झांसा दिया और स्कीम में बाइक पर निवेश करने के लिए 62,100 रुपये खर्च होंगे। बदले में निवेश को कंपनी द्वारा प्रतिमाह 4,590 रुपये और 5,175 रुपये बाइक की कीमत मिलाकर 97,065 रुपये 12 माह में प्रति माह रिटर्न करेगी। यानी कि 1 वर्ष में एक बाइक पर पैसा लगाने वाले 1,17,000 रुपये रिटर्न मिलेगा, जबकि उस पर निवेश 62,100 रुपये होगा। दोस्तों, ये बड़ी न्यूज़ आपको ST न्यूज़ चैनल से दी जा रही है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें कि निवेशकों का जो ये पैसा लगा हुआ है, अब ये बहुत जल्दी मिलने की इसकी तैयारी चल रही है, क्योंकि दोस्तों बहुत तेज़ी से इस वक्त 2020 में काम चालू है। जो भी हमारे पास न्यूज़ आएगी, लेटेस्ट न्यूज़ आपको देंगे। दोस्तों, आपसे हमारा अनुरोध है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखें, ताकि आपकी कंपनी की जानकारी समय समय पर आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, मिलता है किसी नेक्स्ट